आज हम लोग बात करने जा रहे हैं डाबर के हनी टच सिरप के बारे में, जो कि काफ़ी अच्छा एक कफ सिरप है, जो कि सर्दी, खाँसी, जुकाम जैसी समस्या को काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। इसमें तुलसी, मुलैठी, बनपाशा जैसे आयुर्वेदिक तत्व मिले होते हैं, जो कि खाँसी, सर्दी, जुकाम की समस्या को दूर करने में हेल्प करते हैं। वैसे तो कुछ खास इसका साइड इफ़ेक्ट है नहीं, लेकिन हल्का-फुल्का नींद आ सकता है, चक्कर आने जैसी समस्या हो सकती है। आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट की एडवाइस से इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। एमआरपी की बात करें तो ₹130 में आपको नज़दीकी दवा घर पे मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।